कर्ता पुरख निर्भ निर्वैर अकाल मूरत अजोनी सैभ गुरु प्रसाद अवतारी पुरुषान सुनते से जगत वालों कुछ उपनाम मिलते ਦੇ ਕੋਈ ਖਾਸੀਅਤ ਦੇਖ ਕੇ ਕੋਲ ਐਮਿੰਗ ਦੇਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸੰਚੀ ਸਿੰਧੂ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਚ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਇਹ ਦੇਖ ਤੇ ਜਗਤ ਦੇੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਮਰਿਆਦਾ ਪਰਸ਼ੋਤਮ ਰਾਮ ਜਿੰਦ ਵੀ ਇੱਕ ਹੈ ਤਮਾਸ਼ਾ ਹੈ ਜਨਮ नफा विखे नुकसान विखे जवानी विखे बुढेपा विखे जिसने ऐसा समझ जाने और जीव्या देशवासिया ने उसनु कहा लीला पुरुषोत्तम श्री कृष्ण और जिसने महसूस किया अनुभव किया जगत दुख है जगत रोग है जगत मिथ्या है जगत ते बगदे हुए अंजो ने जगत एक पीड़ा है एक वेदना है जो समस्त जगत की पीड़ा नार भर गया और बुलंद बांग कह लगा जगत एक पीड़ा है एक दुख है एक रोग है और उस रोग का समाधान लेके उस रोग की औषधि लेकर जिसने देश के दे शांत का रटन किया और रोगिया स्वस्थ करता रहा समस्त दुनिया की जबान तो शब्द बुलंद बांग बुलंद होया, बाबा वैद रोगिया का बाबा वैद रोग इतने ऐसा बा आया है। जो रोगियों वैद है इसके औस्ती है प्रथम गुरु नानक देव जी महाराज की इस गल समझना होगा जगत एक पीड़ा है तो जगत तो की लिए मनुख मनुख स्वयं एक पीड़ा है मनुख ही समस्या है ये नहीं कि मनुख दिया समस्यावान है नहीं मन खुद ही एक समस्या है ऐसा है कि मनुख दिया वेदना में मनुख दे दुख ने ऐसा नहीं मन खुद ही एक दुख है मन खुद ही एक पीड़ा है मन खुद ही एक विखरेतना है जब मनुख है तो पीड़ा है मनुख है तो दुख है और गुरु इस इसकी शुरुआत इंज जन्म दुख है जीवन दुख है मरण दुख है सुख दिखाई जन्म भी पीड़ा है जीवन भी पीड़ा है मरण भी पीड़ा है एक भ्रांति है मनुखा जन्म सुख है जीवन सुख है सिर्फ मौत पीड़ा है तो जीवन भर जन्मदिन मनाना है क्योंकि जन्म सुख है जीवन की लालसा रखनी है क्योंकि जीवन रस है मौत पीड़ा है इसनों भुलाना है मौत वेदना है इसनों गलत करना है मौत ही दुख है यह चेते दे ना है मनुख ने शमशान घाट भी बस्तियां तो दूर बढ़ाए कब्रिस्तान भी शहर तो दूर बढ़ाए जीव दे जागते मनुख दिखाई दे कब्रिस्तान ना दिखाई दे हसद खिड़वे चेहरे दिखाई दे जलनियों या लाशा ना दिखाई दे और घर बच्चे कोई मृत्यु हो गई है तो कोशिश की जाती है सारिया के अंतरण मौत बैठ जाए उस पहले इस घरों कटो इस खा कर दो जीवन चेते रह जन्म चेते रह मरण भुला। बुलाओ पहला अवतारी पुरुष रूहे समीन ते आया जिसने मनुखता सामने के सामने बुलंद वांद होके जन्म दुख है शायद तुम सारे दुख का ही जन्मदिन मना रहे हो दुख दे जन्म दुशियां मनाद ही नच रहे हो तप रहे हो ऐसा क्यों हो रहा है दरअसल बोध नहीं है समझ नहीं है मनुख न दुख की भी समझ नहीं अगर दुख की समझ तो शायद उस समझ आ जाती जन्म दुख जन्म दुख जन्म का बोध नहीं है इस वास्ते दुख का बोध नहीं है दुख का बोध नहीं है इस वास्ते जन्म का बोध नहीं है जीवन भी लालसा है दुख का ज्ञान नहीं है इस वास्ते कह सकते हैं जीवन का भी ज्ञान और धार्मिक दार्शनिक ऐसा दे रहे हैं जो मेरी समझ द नहीं वह नहीं है कम से कम मेरी दुनिया बही है परमात्मा होगा किधरे सुख होवेगा दुख होवेगा कलेश पर मेरी समझ द नहीं तो नहीं है जैसे पत्थर की दुनिया च तो कोई कलेश नहीं है कोई सुख नहीं है ना सुख का बोध ना दुख का बौद्ध ना दिन का गया ना रात का ज्ञान ना सर्दी महसूस होती है ना गर्मी महसूस होती है पत्थर ही सिर्फ पत्थर नहीं बहुते दिल बहुते दिमाग मनुखा दे पत्थर ही है बिल्कुल पत्थर अगर दुख का बोध नहीं है और वाकई नहीं है और सुख का ज्ञान नहीं है और वाकई नहीं है तो इस दिल क्या कहिए इस दिमाग में क्या आइए ये पत्थर है जो मेरी समझ वो नहीं है कम से कम मेरी दुनिया बिचे नहीं है क्योंकि मैंने उसकी समझ नहीं है। जिस जिस चीज मैंने मैं समझ नहीं है वो नहीं है मेरी दुनिया अगर परमात्मा भी मेरी समझ बच नहीं है तो कम से कम मेरी दुनिया बच्च परमात्मा नहीं है पावे हो तो गए भावें जगत द है और मेरी दुनिया बिच नहीं धन गुरु नानक देव जी महाराज बहुत ही मनुखता तो बिना जी रही है और समझ नहीं तो परमात्मा नहीं यह इंज कह बहुत ही मनुखता परमात्मा देद्या परमात्मा तो बिना जी रही है जैसे अंधा सूरज देना सूरज तो बिना जीवन रोशनी के चारों पास से फैली हुई है प्रकाश पर डुल डुल के पै रहे हैं पर अंधा इतने प्रकाश के होंद्या प्रकाश तो बिना जी रहे हैं परमात्मा के होंदे आया बहुत ही मनकता परमात्मा तो बिना जी रही है एक सच्चाई है एक हकीकत है और इतनी भी अगर समझ आ जाए तो समझ लेना चाहिए है समझ दी दुनिया आरंभ हो गई समझ दे मनुख चल केड़ी समझ जो मेरी समझ देश नहीं है, वो नहीं है सब तो वीडी समझ है जो मेरी समझ देश नहीं है जो मेरे बोध देश नहीं है वो नहीं है ये सब तो वाला गया क ਗਿਆਨ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਅਗਿਆਨ ਦੇ ਬੋਧ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਅੰਧੇਰੇ ਦੀ ਸਮਝ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਅੰਧੇ ਨੂੰ ਅੰਧੇਰੇ ਦਾ ਕੋਈ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਜੋ ਜਨਮ ਤੋਂ ਅੰਧਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਅੰਧੇਰੇ ਦਾ ਕੋਈ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਧੇਰੇ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਤੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਸ਼ਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ अखा दूर चाहिए बहुती दुनिया मूर्खता दींद है मूर्खता दिखाई नहीं देती बहुती दुनिया गलतियां चीन की है गलतियां महसूस नहीं हो बहुती दुनिया पाप दे चीन है पाप पाप नहीं दिखाई देता जैसे जन्म तो जो अंधा है ओनू अंधेरे का कोई ज्ञान नहीं पापिया पाप कोई बोध नहीं मूर्खा मूर्खता की कोई समझ नहीं गलतियां जो हो रही गलती गलती नहीं दिखाई दे रही तो इस तरह जैसे में अंधेरा नहीं दिखाई देता अगर गलती महसूस होने लगती है, लगती है दिखाई लग पी है मूर्खता महसूस होने लग है तो धार्मिक अनुभवी पुरुष कहते हैं मूर्ख नहीं कहना चाहिए अंधा नहीं कहना चाहिए, क्यों इस अंधेरा तो दिखाई वरना भी नहीं दिखाई देता हूं इसन मूर्ख नहीं कहना चाहिए क्योंकि इसन मूर्खता गलतियां भटकन पाप दिखाई दे लगता है पा दिखाई जिस दिन दें हैं उसे दिन पैदा गलती दिखाई जिस दिन दी है सुधार की तड़प उसे पीड़ा कल कलेष जिस दिन दिखाई रहा है परमात्मा की प्यास उसे दिन पैदा होती है उस कीमत पर नहीं आती इस वस्ते देखते अवतारी पुरुष आए हैं ले, हजारों खिजर पैदा कर चुकी है नस्ल आदम की। ये सब नस्लीम लेकिन आदमी अब तक भटकता है ये ठीक है कि ऐसे जमांदरू अंधे बहुत थोड़े ने बहुत थोड़े ने जिन अंधेरा भी ना दिखाई देता बहुत थोड़े बहुत थोड़े ने, ऐसे, ने, दिखाई दिखाई ऐसे अंधे जिन्हों अंधेरा ना दिखाई, दिखाई नई पर ऐसे अंधेर न संसार भरिया पैया जिन्हों अपनी मूर्खता नहीं दिखाई देती अपने की गुनाह नहीं दिखाई देते फुल तो नहीं दिखाई दे शाम तक बुलना दीवना राहत की आरंभता तो समाप्ति तक गलतियां दीवना सवेरे उठद्या सार जागना गलतियां दिश जागना गलतिया दि जीवना और रात नगे इंज कह लो बोलना दि सोना नींद भी बोल द जागृति भी बोल दुनु का सोना जागना व्यर्थ भटकना ऐसे मनुख द नींदे भी ऐसे व्यंकर आवगे कि यह सुता भी तड़पदा रहेगा बेचै व्याकुल रहेगा जैसे कि दिन शिक्षा साधी साहब कहा सन मूर्ख मनुख का सब तो वाला गुण है चुप रहना क्यों बोल बोलते मूर्खता प्रगट बोलद मूर्ख का प्रगट और कुछ प्रगट करने का वसीला है नहीं देखते मूर्खता प्रगट नहीं होगी ਹੌਣ ਕੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੂਰਖਤਾ ਪ੍ਰਗਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਚੱਲ ਕੇ ਪਾਸੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੂਰਖਤਾ ਪ੍ਰਗਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਮੂਰਖਤਾ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੋਲ ਕੇ ਮੂਰਖਤਾ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਗੁਣ ਹੈ ਚੁੱਪ ਰਹਿਣਾ ਪਰ ਜੇ ਕਿਦਰੇ ਕਿ ਚੁੱਪ ਰਹਿਣਾ ਮੇਰਾ ਗੁਣ ਹੈ ਸਮਲੋ ਮੂਰਖਤਾ ਉਸਦੀ ਸਮਾਪਤ ਹੋ ਗਈ ਮੂਰਖਤਾ ਉਸਦੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਉਹਨੇ ਕੁਛ ਚਲਕ ਮਿਲ ਬੈਠੇ ਸਭ ਇਸ ਨੂੰ ਦਾ ਇਹ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਸਤਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਸਹੋਬਤ ਦਾ ਇਹਾਂ ਦੇ ਪਾਠ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਇਹ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੂਰਖਤਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਜਾਏ ਜੀੜੀ ਆਂ ਕਥਾ ਕਹਾਣੀ ਐ Satsang ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਜਾਏ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਜਾਏ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਨੰਬਰ 2 ਤੇ ਨੰਬਰ 3 ਤੇ ਗੱਲ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਅਦੇਰਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਜਾਏ मूर्खता दिखाई दे जाए परमात्मा रत्मा देखली अर्थ ने प्रकाश तो जिसन अंधेरा नहीं दिखाई दे रहा उस प्रकाश किफे दिखाई दे रहा दूसरा अंधेरे चलना चलना नहीं होंगे भटकना होंगे रस्ता दिखाई नहीं दे रहा मैं चल रहा ठीक है मैं चल रहा अपना ना, ना मंजिल दिखाई देती है दे ਨਾ ਰਸਤਾ ਦਿਖਾਈ ਦੇ। ساری ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਕਿਰਤ ਦੇ ਚਰੇਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਨਾ ਕਿਰਤ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਕਰਤ ਦਾ ਅੰਝਾਨ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਨਾ ਕਰਮ ਦਿਖਾਈ ਦੇਦਾ, ਨਾ ਕਰਮ ਦੇ ਆਗਰ ਦਿਖਾਈ ਦੇਦੀ ਹੈ। ਤੈਨੂੰ ਕਰਣਾ ਕਹੋਗੇ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੇ ਭਟਕਣਾ ਹੈ। ਤੈਨੂੰ ਚੱਲਣਾ ਕਹੋਗੇ ਇਹ ਤੇ ਭਟਕਣਾ ਹੈ। ਹਗਾਰੇ ਅੰਧੇ ਇੱਕ ਸਨਬ ਦੇਚ ਆ ਰਹੇ ਟਕਰਾ ਜਾਣਗੇ। जगत टकराव है कॉमन टकरा हैं देश टकरा रहे हैं परिवार टकरा रहे हैं व्यक्ति टकरा रहे हैं। क्योंकि अंधेरा ही अंधेरा है भगत मन रे, संसार अंध गए समस्त संसार अंधेरे रहे, अंधकार रहे, मूर्खता दीरे जी रहे ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਦਾ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕਰਨਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅੰधे ਦਾ ਚੱਲਣਾ ਭੜਕਣਾ ਮੂਰਖ ਦਾ ਪੂਜਾ ਪਾਠ ਰਿਅਰਥ ਮੂਰਖ ਦਾ ਜੀ ਸ੍ਰੀਤਾ ਹੋਇਆ ਦਾਨ ਉਹ ਵੀ ਰਿਅਰਥ ਹੈ ਮੂਰਖ ਦੇ ਹਰ ਕਰਮ ਵਿਚੋਂ ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਬੂ ਆਵੇਗੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੇ ਸੁਵੰਦ ਰ ਮੂਰਖ ਦੇ ਹਰ ਕਰਤ ਦੇ ਚਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬਦਬੋਹੀ ਹੋਵੇਗੀ ਵਾਸ਼ਨਾ ਦੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੀ ਸੁਭੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੇ ਮਾਇਕ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਦੇਖੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 21 ਸਰਮੋਰ ਪੁਨ ਹੈ ਸੁਚੇਤ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸਾਵਧਾਨ ਹੋ ਲੈਣਾ ਸਮਝ ਆ ਜਾਣਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੁਨਾਹ ਜੋ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੀ ਜਨਮ ਹੈ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪਾਪ ਹੈ जो सारे पापा का पितामा है वो है अज्ञान, वो है मूर्ख बस इसे ही तो सारे गुना जन्म लेंगे इसे ही तो जो है सारे पाप जन्म लेंगे और ये कहने कोई संकोच नहीं जो मेरी समझ बच नहीं है नहीं नहीं, नहीं नहीं जैसे नानके दाद सौ रहे हैं पशुआ के है, भी है दे। नानी उन्होंने भी है सर उन्होंने भैन ग राह उन्होंने भी है चाचे ताए मामे मामिया मासिया उन्होंने भी है नहीं। समझ नहीं है समझ नहीं है चूंकि समझ नहीं है तो पशुओं की दुनिया परिवार नहीं है नहीं है अगर समझ नहीं है तो फिर मनुखा की दुनिया में निरंकार नहीं नहीं। परिवार दे होंदे हो पशु परिवार तो बिना जिंदा है निरंकार दे होंदे होंद मनुख निरंकार तो बिना जीता है ईश्वर तो बिना है। जी रहे है ईश्वर तो बिना जी रेह पशु जैसे बहन दे संबंध तो बिना जीते में चाचे ताए ताइया संबंध तो बिना जी रहे नान के दाद के सौरे होंदियों या भी उन आदे बोध तो बिना जी रहे परमात्मा दे होंदियों या मनुख परमात्मा दे, दे बोध तो बिना जी रहे शायद विश्वास तो ही गुरु नान सिंह जी महाराज ने ऐरानिया कह देता ज्ञान ही गुरु है गुरु ज्ञान है ज्ञान गुरु आत्म उपदेशों नाम विभूत लगा अंधे चन रखिए दीवे बले पचास गुरु नानक देव जी महाराज कहने जल्द चिराग सामने ने अगर मनुख अंदा है तो पा दीवे व्यर्थ हो गए पता तो नहीं मनुखता के सामने कितने अवतार व्यर्थ हो गए कितने जल्द दीवे व्यर्थ हो गए जलते रहे वे रहे रोशनी और जिंदगी दीवे रिच वो अपना होम जलाते रहे अपना समा जलाते रहे अपनी शक्ति जलाते रहे और उसको जो रोशनी पैदा रही, उन्हें जगत नानक कान रखिए जल्दे पा दीवे व्यर्थ ने आंधे सामने पति तो महारा हूँ नाकारा कर चुकी है बिलकुल नाकारा कर चुकी है केंद्र रहे जिस कलास जिस स्कूल क्लास कलास बच्चे बहुत फेल हो जा रह जान, पास ना हो सकन स्कूल मुंतरजम सोचते हैं टीचर बदली है बदली अध्यापक बदली कितने बच्चे फेल हो जाते शायद ठीक ढंग न पढ़ा नहीं रहे ठीक ढंग कितना भी पढ़ाया जाए अगर कोई ठीक ढंग पढ़ रही नहीं तो फिर की होगा फिर हो की प्रकृति अध्यापक तो बदल दी रही और इको ही श्रेणी सनातन मत के चवी अवतार है गुरु नानक ने दस रूप धारण किए धन गुरु नानक देव जी महाराज गुरु अंगद देव जी के रूप में गुरु अमरदास जी के रूप गुरु रामदास जी के रूप गुरु अर्जन देव जी महाराज के बादशाह धन गुरु साहब जी महाराजी गुरु फिर कल गुरु धन गुरु हर कृष्ण जी महाराज दीपक लेके अगे आए फिर सच की मशाल लेके अगे आए गुरुदेव बहादुर साहब जी फिर रोशन जमीर बनते रोशन चिराग बनते मान सूरज बनते प्रगट होए धन गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज मनुखता की दुनिया चेरा ही अदेर अदेरा ही अदेर जल रस्ता आए ईसा है, मुहम्मद आए मूसा है, तो कहने कोई संकोच नहीं अरब सारा अज भी अंधेरे चाहिए मधपूरक अदविसारा अंधेरे में है अवतानंदी धरती कहलाण वाली ते हिंदुस्तान ते भारत अज्ञ लांस जैसे महान विचारक दार्शनिक ते संत चीन ने की धरती में पैदा जितने समस्त चीन अजरी अंधेरे में है अजरी अंधेरे

उन्हें मनुखा के सामने जो अंधे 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 अंधा है। क्या प्रकृति अंधिया जन्म देती है नहीं हजार बचिया ऐसा अख सकते हैं जो जन्म तो अंधा हो प्रकृति के सुजाकिया पैदा कर प्रकृति दोष आयद नहीं कर सकते परमात्मा के ज्ञानिया पैदा बीज मंत्र सर्व को ज्ञान गौ के बछड़े ने जन्म लिया है थोड़ी देर बाद उठता है और गौ दे अस्तना की तरफ लग जो है लपकद दे देता तेरी खुराक इन्ह अस्तना है तेरा रिजल्ट ਅਸਤੋ ਦੇਸਪੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਨੂੰ ਚੋਂਗਣ ਦਾ ਬੋਧ ਕਿਸ ਨੇ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਤੇ ਸਭ ਕੁਝ ਦਿੱਤੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਰਿਸ਼ੇਵਲੀ ਤਲਾਸ਼ ਦਾ ਬੋਧ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਰਾਸ ਕਰ ਰਹੇਂ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ ਦਾ ਬੋਧ ਦੇ ਰਾਜ਼ਗ ਰਹੇਂ ਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਸੋਝ ਦੇ ਰਿਹਾ ਪਰ ਇਹ ਅੰਧਾਣ ਕਿਉਂ ਹੈ ਇਕ ਤੇ ਉਹ ਅੰਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਗੇ ਜਦੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੈ ਇੱਕ ਉਹ ਅੰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੇ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੇ ਨਾ ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਅੰਧਿਆਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਜੋ ਦੀਵੇ ਦੇ ਜਲਦੇ ਹੋਇਆ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲਦੇ ਹੀ ਨੇ ਖੋਲਦੇ ਤੇ ਉਹ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਨ ਕਰਕੇ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਵੇਖਣ ਦੀ ਤਾਕਤ ਵੀ ਗਵਾ ਬੈਠੇ गवा बैठते हैं और फिर जीवन इस तरह जीवने बकाउले धन गुरु अर्जन देव जी जैसे उल्लू सूरज चढ़िया है चानना है और उल्लू की दुनिया से अंधेरा है जो उल्लू की दुनिया अंधेरा है तो उस मनुखन की आखागे जिसके जीवन दंधेरा ही अंधेरा है, अदेरा है। ऐसा तो नहीं क्योंकि गुरु अर्जन देव जी महाराज ने आख्या तो कहने कोई संकोच नहीं ਉੱਲੂ ਅੰਧੇਰੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅੰਧੇਰੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬੌਥੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਅੰਧਕਾਰ ਵਿੱਚ ਜੀ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਧਕਾਰ ਵਿੱਚ ਜੀ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿੰਨੂੰ ਉੱਲੂ ਕਹਿਣ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸੰਕੋਚ ਸੰਪਤ ਦੌਰ ਝੂਲ ਸੰਧ ਝੂਲ ਮਾਇਆ ਮਗਨ ਫਿਰਤ ਘੂਗਣਾ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਉੱਲੂ ਨੂੰ ਗੋਗਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾਬ ਸੰਪਤ ਦੌਰ ਝੂਲ ਸੰਧ ਝੂਲ माया मगन फिरत गोगना, कोई परमात्मा की समझ नहीं अंधेरा ही जिंदगी बन गई अंधेरा ही आनंद बन गया अंधेरा ही सुख बन गया कितना तरस आएगा उस मनुख की जिंदगी है भटकना ही जिसकी जिंदगी बन जाए भटकना ही जिसकी चाल बन जाए टकराव ही जिसका जीवन का आधार बन जाए कल कलेष जिंद जिंदगी का लक्ष्य बन जाए कितना तरस आएगा कितनी दया आएगी इस दया दयान हृदय धारण करके धन गुरु नानक देव जी महाराज सुल्तान की धरती तो चल पे ने औषधिया भरे फरिया झोला लेके अपने हृदय दरह तरह की औषधि रख के जगत एक रोग है मनुख एक खुद समस्या है तो सारिया समस्याव का समाधान लेके लोखंड पृथ्वी दे भरमले चल पड़े धनगुरु नानक देव जी महाराज जिथे जिथे औषधि कारगर साबित होए मनुष्य ता दी समान च निकलया बाबा वे रोगी आंदा बाबा वे रोगी आंदा बाबा वे रोगी ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ